दोस्तों नमस्कार, मैं सुनील निगम प्रयागराज से। आज हमारे प्रयागराज में एक बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया है और उस रिज़ल्ट को जानते हैं। तो माता जी, आपका नाम? मेरा नाम तारा देवी साहू। तारा देवी साहू। कहाँ के रहने वाले हैं? इलाहाबाद में। कहाँ, किस जगह पे? काला डांडा। काले डांडे में आज माता जी को जो है काफ़ी समय से जो है खांसी की समस्या थी, जो है लगभग 1.5 साल से खांसी की समस्या थी और उस खांसी से काफ़ी इन्होंने इलाज भी किया। आपने खांसी की बहुत सारे इलाज किए, लेकिन खांसियाँ ठीक नहीं होती थी। लेकिन आज जो है आप कौन से हमारे प्रोडक्ट इस्तेमाल किए जिससे आपकी खांसी की समस्या ठीक हो गई? ये हमारा कफ डॉग है, जिनको माता जी ने मात्र 15 दिन पीते हुए हुआ, जिनको कितना % रिजल्ट आया आपको? 12%। मतलब लगभग 75% इनकी खांसी की समस्या जो है वो ठीक हो गई। और कुछ जब इनको ये रिलीफ मिला तो इन्होंने एक दूसरी फाइल शुरुआत की है, अभी कुछ दिन पहले इनको शुरुआत की है, जिससे आज इनको बहुत ही राहत है कि नहीं। दोस्तों, अगर इसी तरीके आपको भी बेहतरीन रिजल्ट चाहिए और किसी तरीके और घर में कोई समस्या हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जो है हमको संपर्क करें। धन्यवाद। और मैं अपने MD सर संजीव कुमार सर को भी तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। कितने बेहतरीन प्रोडक्ट इन्होंने बनाया, जिससे आज हम लोग जहाँ भी देते हैं वहाँ बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आते हैं, और भी कम समय के अंदर। सो थैंक्स, धन्यवाद।